अरे विनोद, ऐसे कैसे बैठे हो यार? क्या सोच रहे हो? आज काम पर नहीं गई? नहीं यार, माँ की हालत बहुत ख़राब है। 4 दिन हो गए, बहुत बुखार है। फिर उसको दवा नहीं दिला माता जी को। पैसे नहीं थे और ऊपर से 3 दिन से काम नहीं मिल रहा है। ये तुम क्या कह रहे हो? अरे कम से कम अपने दोस्त से तो बता सकते थे। ये लो पैसे, और अभी माँ जी को दवा दवा दिला के लेके आओ। अगर ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई तो मुश्किल हो जाएगा, समझ गए? अरे पगले, एक माँ ही तो है जो सब कुछ है, और दुनिया में कुछ नहीं होता है। एक माँ बाप सब कुछ होते हैं मित्र। चलो खड़े हो और माता जी को दवा दिला कर लेके आओ। नहीं बेटा, अब मैं ठीक हूँ। कोई ज़रूरत नहीं है दवा दिलाने की, बेकार में पैसे खर्च करोगे। अब शायद मैं अच्छी तरह ठीक हूँ। अरे रानी। हाँ माँ। जाओ बेटी, वो थाली लेकर आओ। मैं थोड़ा भोजन परोस देती हूँ, बना देती हूँ। 3 दिन हो गए, 4-5 दिन शरीर नहीं हिलाया है। आज इस शरीर को भी हिला कर देख लेती हूँ। तुम क्या कर रही हो माता? तुम आराम से बैठो। चलो। अरे बेटा रुको। अरे माता जी बैठो यहाँ पर। माता जी, भैया ठीक कहते हैं, अभी आपको आराम की ज़रूरत है, और दवा लीजिए और कुछ खाइए, तभी आप ठीक रह सकोगे। अच्छा, मैं चलता हूँ दोस्त। फिर मिलेंगे।